eat us breakfast. Eva eats toast with jam, milk, and idli. But does she have breakfast? Let's find out. Usha and Uma are having breakfast. They have to go to school. Little Geeta is on the bed. She thinks she's riding a horse, but it is a pillow. Suddenly, Geeta smells something. She gets off her horse and runs to the kitchen. That smells nice. May I have some toast too? She asks Amma. Amma gives Geeta toast with jam. Toast with jam is crunchy and sweet. Geeta loves it. Usha and Uma have finished their breakfast. They pick up their bags and wave goodbye to Geeta. They go off to school. Amma wipes Geeta's sticky face. Geeta goes back to the bedroom. The horse is gone. It has become a hill. Appa has made the beds. Geeta climbs up on the pillow. Now she pretends she's riding a camel. Her camel is very high. The hump of the camel is just right for Geeta to hold. Suddenly, Geeta hears the sound of a spoon tinkling in a tumbler. Amma is making coffee for Tata. Geeta jumps off the camel, riding the camel is hard work. So she wants to drink milk. She runs to the kitchen again. I want some milk, Amma. And may I have a drop of coffee in my milk? Geeta asks. All right, says Amma. So Geeta gets a cup of milk with a little coffee in it. She drinks it up quickly. There is some milk around her mouth. It looks like a mustache. Amma wipes it off. Soon it is time for Appa to leave for office. Amma gives him breakfast. Geeta goes and sits in the chair next to Appa. May I also have an idli, Amma? Amma gives Geeta an idli. Appa eats quickly and leaves for office. Amma and Geeta go back to the table. Geeta eats her idli with a little sugar. She pushes the chair forward and pretends that it is a train. The train goes chup, chup, chup. Geeta's train is now in front of Pati. Chup, chup, chup. Pati is reading a newspaper. Geeta, are you riding a train? Have you had breakfast? Pati asks Geeta. No, says Geeta. Uma and Usha had breakfast. Appa had breakfast. I haven't had breakfast. Geeta then takes her train to Amma. Amma, says Geeta. I haven't had breakfast yet. Please give me some. She thinks she is riding a horse, but
It is a pillow. Suddenly, Geeta smells something. She gets off her house. She gets off her horse and runs to the kitchen. Usha और उमा ब्रेकफास्ट कर रहे हैं. दे हैव टू गो टू स्कूल. उनको कहाँ जाना है? स्कूल के लिए जाना है. लिटिल गीता इज ऑन द बेड. लिटिल गीता जो है वो अभी तक कहाँ है? बेड पर ही है. शी थिंक शी इज राइडिंग अ हॉर्स. वो सोच रही है कि वो हॉर्स पर राइडिंग कर रही है. लेकिन वो हॉर्स है क्या? नहीं. वो क्या कर रही है? पीलो के ऊपर बैठ कर उसके साथ खेल रही है. एज अ वो ऐसे प्रिटेंड कर रही है कि वो एक हॉर्स पर बैठ कर राइडिंग कर रही है. तभी क्या होता है कि गीता को कुछ स्मेल आती है और वो भागकर कहाँ जाती है? किचन में जाती है. दैट स्मेल्स नाइस. क्या कहती है वो? दैट स्मेल्स नाइस. ये कैसी स्मेल है? बहुत अच्छी है. मे आई हैव सम टोस्ट टू? मुझे भी कुछ टोस्ट मिलेगा? शी आस्क अम्मा. अम्मा से पूछती है मुझे भी कुछ टोस्ट मिलेगा क्या? अम्मा गिव्स गीता टोस्ट विथ जाम. अम्मा क्या दे रही है गीता को? टोस्ट विथ जाम. टोस्ट विथ जाम इज क्रंची एंड स्वीट. गीता लव्स इट. जो टोस्ट विथ जाम है वो क्रंची है और गीता को ये बहुत ज्यादा पसंद है. देन उषा एंड उमा हैव फिनिश्ड देयर ब्रेकफास्ट. दे पिक अप देयर बैग्स एंड वेव गुडबाय टू. उषा और उमा ने उनका ब्रेकफास्ट फिनिश कर लिया है और उन्होंने अपना स्कूल बैग उठाकर स्कूल के लिए निकल रहे हैं. और वो क्या कर रहे हैं? वेव गुड बाय टू गीता. गीता को बाय कर रहे हैं. दे गो ऑफ टू स्कूल. अम्मा वाइप्स गीता स्टिकी फेस. दे गो ऑफ टू स्कूल. वो दोनों जो है वो उषा और उमा स्कूल के लिए निकल गए हैं और अम्मा क्या कर रही है? गीता का जो स्टिकी फेस है वो वाइप कर रही है. क्यों स्टिकी फेस हुआ है? क्योंकि गीता ने क्या खाया है? टोस्ट और जाम, जो कि उषा और उमा ने ब्रेकफास्ट किया था तो उनके साथ उसने भी टोस्ट और जाम खाया है. गीता गोज बैक टू द बेडरूम. हर हॉर्स हैज गॉन. इट हैज बिकम अ हिल. गीता टोस्ट और जाम खाकर अपनी बेडरूम में वापस चली गई हॉर्स राइडिंग करने के लिए. लेकिन वहाँ पर हॉर्स है क्या? यानी उसका पीलो जो है वो है क्या? नहीं है. क्योंकि अप्पा हैज मेड द बेड. अप्पा ने क्या कर लिया? बेड ठीक ठाक कर लिया था. यानी जो पीलोज वगैरह है वो उठाकर एक साइड में रख दिए. वो उसका बेड ठीक कर लिया था तो वहाँ पर उसका हॉर्स जो है वो नहीं है. तो वो क्या करते हैं? गीता क्लाइम्स अप ऑन द पीलो. Now she pretends she is riding a camel. अपन ने उसका बेड ठीक कर दिया था. पूरे पिलोज जो है एक के ऊपर एक रखकर ऐसे साइड में रख दिए थे तो वहां पर उसके लिए हॉर्स नहीं था. उसने क्या किया फिर? वो जो पिलोज थे उनके ऊपर चढ़ गई. जो एक के ऊपर एक ऐसे पिलो रखे हुए थे उनके ऊपर बैठ गई और वो ऐसे प्रिटेंड करने लगी कि वो क्या कर रही है? कैमल राइडिंग कर रही है. हर कैमल इज वेरी हाई. उसका कैमल कैसा है? बहुत ऊंचा है. पिलो एक के ऊपर एक रख दिए तो वो बहुत ऊंचा हो गया है. तो वो ऐसे सोच रही है कि वो क्या है? कैमल है और उसका कैमल बहुत हाई है, ऊंचा है. द हम्प ऑफ द कैमल इज जस्ट राइट फॉर गीता टू होल्ड. जो कैमल का हम्प है वो उसके लिए परफेक्ट है उसे होल्ड करने के लिए, पकड़ने के लिए. सडनली गीता हियर्स द साउंड ऑफ अ स्पून इन अ टम्बलर. तभी गीता को एक साउंड सुनाई देती है, आवाज सुनाई देती है. किस चीज की? स्पून टिंकलिंग इन टम्बलर. यानी एक स्पून जो है ग्लास के अंदर ऐसे अम्मा कुछ घुमा रही है तो वो खनकने की जो आवाज आती है स्पून की वो आवाज उसे सुनाई देती है. अम्मा इज मेकिंग कॉफी फॉर तथा. अम्मा क्या कर रही है? कॉफी बना रही है तथा के लिए. तथा मीन्स क्या है? ग्रैंडफादर इन तमिल. तमिल में ग्रैंडफादर को कहते हैं तथा. गीता जंप्स ऑफ हर कैमल. राइडिंग अ कैमल इज हार्ड वर्क सो शी वॉन्ट टू ड्रिंक मिल्क. शी रन टू द किचन अगेन. गीता जंप ऑफ हर कैमल. वो अपने कैमल से नीचे उतर गई है, कूद गई है
देन वो सोच रही है कि कैमल राइडिंग ये जो है बहुत हार्ड वर्क है और उसे क्या करना है, दूध पीना है, मिल्क पीना है. शी रन टू द किचन अगेन, वो फिर से किचन में चली गई क्योंकि उसने क्या सुना था, वो जो ग्लास में स्पून खरीदने की जो आवाज़ आती है वो उसने सुनी थी, इसलिए वो फिर से किचन में चली गई दूध पीने के लिए. आई वॉन्ट सम मेक अ मा एंड मे आई हैव अ ड्रॉप ऑफ कॉफी इन माई मिल्क, गीता आस्क. गीता ने क्या क्या पूछा है, आई वॉन्ट सम मिल्क अम्मा, मुझे भी कुछ दूध चाहिए थोड़ा. और मे आई हैव अ ड्रॉप ऑफ कॉफी इन माई मिल्क, मेरे दूध में कुछ बूंदे आप कॉफी की डालेंगे, मुझे भी थोड़ा सा कॉफी उसमें ऐड करके दे देंगे. ऐसे गीता ने किसे पूछा, अपनी अम्मा से पूछा. ऑल राइट सेज अम्मा, अम्मा कहती है ठीक है. So Geeta gets a cup of milk with a little coffee in it. She drinks it up quickly. अम्मा ने उसे दूध दे दिया, उसमें थोड़ा सा कॉफी ऐड करके वो उसने जल्दी से पी लिया. Then there is some milk around her mouth. It looks like a mustache. अम्मा wipes it off. उसने जो मिल्क पी लिया था तो थोड़ा सा मिल्क जो है वो उसके माउथ साइड में से लगा हुआ था. वो किस तरह से दिखाई दे रहा था, इट लुक लाइक अ मूंछ, यानी जो मूंछें होती है मूंछ की तरह वो दिखाई दे रहा था. अम्मा वाइप्स इट ऑफ, अम्मा ने क्या कर दिया, उसका मुंह जो है पोंछ दिया, क्लीन कर दिया. सून इट इज टाइम फॉर अप्पा टू लीव फॉर ऑफिस. अम्मा गिव्स हिम ब्रेकफास्ट. तभी क्या हुआ है, अप्पा का जो है ऑफिस जाने का टाइम हो गया है. अम्मा गिव्स हिम ब्रेकफास्ट, तो अम्मा उन्हें क्या देती है, ब्रेकफास्ट देती है. गीता गोज एंड सिट्स इन द चेयर नेक्स्ट टू अप्पा. गीता तभी क्या करती है, अप्पा के सामने जाकर बैठ जाती है. मे आई ऑल्सो हैव एन इडली अम्मा, और पूछती है कि अम्मा मुझे भी कोई इडली मिलेगी. अम्मा गिव्स गीता एंड इडली, अम्मा ने क्या दिया गीता को, इडली दी. अप्पा इट क्विकली एंड लीव्स फॉर ऑफिस. अम्मा एंड गीता गो बैक टू द टेबल. गीता इट्स हर इडली विथ अ लिटिल शुगर. अप्पा ब्रेकफास्ट करके ऑफिस के लिए निकल गए और गीता जो है अम्मा के साथ आकर फिर से चेयर पर बैठकर इडली खा लेती है विथ सम शुगर. शुगर के साथ वो इडली को खा रही है. She pushes the chair forward and pretend that it is a train. इडली खाने के बाद वो क्या कर रही है, जो चेयर पर वो बैठी थी वो चेयर लेकर पुश करके आगे आगे जा रही है और वो ऐसे प्रिटेंड कर रही है कि वो क्या खेल रही है, ट्रेन खेल रही है. द ट्रेन गोज, ट्रेन की आवाज कैसे आती है, तो वो क्या कर रही है, वो जो चेयर है चेयर को ट्रेन के जैसे प्रिटेंड करके आगे निकल रही है और उसके साथ कैसे आवाज निकल रही है, ट्रेन के जैसे. गीता ट्रेन इज नाउ इन फ्रंट ऑफ पति. गीता की ट्रेन अब किसके सामने चली गई, पार्टी के सामने. और ये पार्टी किसे कहा जाता है, ग्रैंड मदर इन तमिल. पार्टी का मीनिंग है ग्रैंड मदर. तमिल में ग्रैंड मदर को पार्टी कहा जाता है. गीता स्ट्रेन इज नाउ इन फ्रंट ऑफ पार्टी. पार्टी इज रीडिंग अ न्यूज़पेपर. पार्टी क्या कर रही है, न्यूज़पेपर रीड कर रही है. गीता आर यू राइडिंग अ ट्रेन, हैव यू हैड ब्रेकफास्ट, पार्टी आस्क्ड गीता. गीता पार्टी क्या पूछ रही है गीता से कि आप ट्रेन चला रहे हो क्या, आपने ब्रेकफास्ट किया है. No, says Geeta. Geeta क्या कहती है, उसने ब्रेकफास्ट किया है क्या, नो. उमा एंड उषा हैड ब्रेकफास्ट, उमा और उषा ने ब्रेकफास्ट कर लिया है. अप्पा हैड ब्रेकफास्ट, अप्पा ने भी ब्रेकफास्ट कर लिया है. आई हैवंट हैड ब्रेकफास्ट, लेकिन मैंने अभी तक ब्रेकफास्ट नहीं किया है. गीता देन टेक्स हर ट्रेन टू अम्मा. देन गीता क्या करती है, उसकी जो ट्रेन है वो कहाँ लेकर जा रही है, अम्मा के पास लेकर जा रही है. अम्मा says Geeta. क्या कहती है, अम्मा आई हैवंट हैड ब्रेकफास्ट येट, प्लीज गिव मी सम, मैंने अभी तक ब्रेकफास्ट नहीं किया है, प्लीज मुझे थोड़ा सा ब्रेकफास्ट दे
गीता है, उसने ब्रेकफास्ट नहीं किया है क्या? गीता ने क्या क्या खाया है? गीता ने इडली खाई है विद सम शुगर, उसने टोस्ट खाया है विद जाम, और उसने मिल्क भी पिया है। यानी ये पूरा एक क्या हुआ, एक मील हो गया है, लेकिन वो एक जगह पर बैठकर उसने प्रॉपर तरीके से न खाने की वजह से वो क्या सोच रही है कि उसने अभी तक ब्रेकफास्ट नहीं किया है, और वो अम्मा के पास जाकर कह रही है प्लीज गिव मी सम, मैंने अभी तक ब्रेकफास्ट नहीं किया है, आई हैवंट हैड ब्रेकफास्ट, प्लीज गिव मी सम। हियर वी हैव कंप्लीटेड अवर चैप्टर एंड एक्सरसाइज यू विल सी इन अवर नेक्स्ट पार्ट। Be mind, you have to read this chapter carefully.